Campfire cooking in another world with my episode स्किल सीजन 2 अनाउंस हो गया है एंड ये कोई क्लिक बेट नहीं है। तो ये एनिमे विंटर 2023 में एयर हुई थी एंड इट बिकेम वेरी पॉपुलर एंड आज ही उन्होंने अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट में विद द हेल्प ऑफ की विजुअल इसके सीजन 2 की अनाउंसमेंट कर दी है एंड ऑल्सो दे हैव अपलोडेड अ लॉट ऑफ इलस्ट्रेशन जो कि तुम देख सकते हो। एज फार एज रिलीज डेट इज कंसर्न तो उन्होंने अभी तक कोई अनाउंसमेंट नहीं की है। माई गेस इज 2024 और अर्ली 2025। सो लाइक द वीडियो एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल कॉज जैसे ही कोई भी अनाउंसमेंट होगी मैं जरूर कवर करूंगा। एंड अगर तुमने अभी तक डेट लाइव सीजन 5 की रिलीज डेट वीडियो नहीं देखी हो तो यू कैन चेक इट आउट। टिल देन सी यू ऑल इन द नेक्स्ट वीडियो।